पहले पाकिस्तानी वेंटिलेटर्स का कामयाब क्लिनिकल ट्रायल पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की जानिब से जिना अस्पताल में क्लिनिकल ट्रायल मुकम्मल हुआ। इसी पर बात करेंगे मोहम्मद बिलाल से। जी बिलाल। जी बिल्कुल, कोरोना वबा में मरीज़ों को वेंटिलेटर्स की कमी को दूर करने के हवाले से पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की जानिब से एक वेंटिलेटर्स बनाया गया था, जिसके क्लिनिकल ट्रायल्स जिना हॉस्पिटल में आईसीयू का जो डिपार्टमेंट है वहाँ पे उनके जो क्लिनिकल ट्रायल्स थे वो किए गए थे। और आज वो क्लिनिकल ट्रायल्स कामयाब होने के बाद तकरीब का इनेकाद किया गया था। डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा किस तरह का ये वेंटिलेटर था और इसके क्या फ़ायदे थे? तो ये वेंटिलेटर फ़र्स्ट टाइम पाकिस्तान में बनाया गया, जो कि पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन ने डिज़ाइन किया और इसको ड्रैप ने अप्रूव करने के बाद हमारा जो जना हॉस्पिटल है वहाँ पे क्लिनिकल ट्रायल के लिए भेजा था। तो हमने इसके 90 आवर्स के ट्रायल, जो कि मेरी सुपरविजन में होते हैं, मेरे साथ जो बाकी टीम थी उन्होंने की है। और इसकी ट्रायल के बाद इसमें जो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम थी उसको हमने आइडेंटिफाई किया और वो करने के बाद ये अब फाइनल मराहल में चला गया है, यानी इसके ट्रायल कंप्लीट हो गए हैं। तो इंशाल्लाह अब ये जल्द ही मार्केट में आ जाएगा। तो ये पाकिस्तान की तरफ से बहुत ही एक अहम कदम था। प्रोफेसर अशरफ की जानिब से कहा गया है कि इसकी जो एफिकेसी है तमाम जो ब्रांड इंटरनेशनल ब्रांड्स के जो वेंटिलेटर्स हैं उनसे के मुकाबले में कम नहीं है, लिहाजा उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि इसको मज़ीद मरीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाएगा ताकि वेंटिलेटर्स की जो कमी है उसको पूरा किया जा सके। ठीक है, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया।